हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रिया है। मैं दिल्ली में रहती हूँ। मेरा शुरू से ही एक लक्ष्य था कि मैं अपने जीवन में कुछ करूँ। आई एम वेरी लकी कि मेरी ज़िंदगी में एक कंपनी आई जिसका नाम है फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स। आज मैं उनके प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहना। ये देखिए फॉरएवर ने कितनी अच्छी पैकिंग की है प्रोडक्ट्स की। ये फॉरएवर प्रोडक्ट्स का ओरिजिनल बिल है। ये एक यूएसए बेस्ड कंपनी है जो कि ऑथेंटिक कंपनी है। ये है फॉरएवर का बी हनी। इसका इस्तेमाल आप बच्चों के लिए भी कर सकते हैं। यदि आप अपनी स्किन पर ग्लो चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यदि आप लो फील करते हैं तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको सेहत से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस हनी का यूज़ कर सकते हैं। ये ओरिजिनल है। ये बहुत ही अच्छे क्लाइमेट में तैयार किया गया है। ये है फॉरएवर का एलो स्क्रब। इससे जो ये हमारी जो डेड स्किन होती है उसको निकालता है। जो भी हमारे ब्लैक हेड्स होते हैं स्किन में उनको रिमूव करता है। जो भी छोटे बड़े पिंपल्स होते हैं उनको भी ये रिमूव करता है। ये है फॉरएवर कंपनी का फेस वॉश। इसके यूज़ करने से हमारी जो स्किन है वो ड्राई नहीं होती और हमें इसको अप्लाई करने के बाद कोई मॉइस्चराइज़र लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। ये एलोवेरा से बना हुआ है। ये है फॉरएवर का फास्ट ब्रेक जो कि हेल्प करता है बूस्ट एनर्जी में। वैरायटी ऑफ डिलीशियस फ्लेवर एंड ज़ीरो फैट है इसके अंदर। ये ड्राई फ्रूट से बना हुआ जो कि प्योर नेचुरली है। इसमें कोई भी शुगर ऐड नहीं की गई है। और ये है फॉरएवर का ब्राइट टूथ जेल जो कि हमारे दांतों को वाइट करने में हमारी मदद करता है। यदि हमारी मसूड़ों में सूजन है तो ये इसको भी दूर करता है। या हमारे दांतों में पारिया लगा हुआ है तो ये इसमें भी हमारी बहुत हेल्प करता है क्योंकि ये एलोवेरा से बना हुआ है। मैं इन प्रोडक्ट्स का यूज़ करके आपको इनका जेन्युइन रिव्यू दूंगी। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि मेरी जो भी न्यू वीडियोस होंगी वो आप तक पहुंच जाए। थैंक यू।